This one is thermodynamic, topic 6.6, spontaneity. In case of spontaneity, three different type of portions are there, A, B and then after C. So now here already we had discussed A, B. Now we will discuss here which topic C is there. Here, so gives energy and spontaneity. So now here what will happen? We have seen that for a system, it is the total entropy change. ये क्या है? Delta S total, which decide the spontaneity of the process. With the help of delta S, we can find out spontaneity of the process. But most of the chemical reaction fall into the category of either closed system or open system. It means whenever we are performing chemical reaction, then here we can say a system, maybe either we can say closed or open. Therefore, for most of the chemical reaction, there are changes in both enthalpy and then after entropy. Enthalpy as well as we can say entropy. It is clear that neither decrease in enthalpy nor increase in entropy alone can determine the direction of spontaneous change for this system. Spontaneous change for this system is there. Clear? Now again I am repeating. Therefore, for most of the chemical reaction, there are changes in both enthalpy and entropy. It is clear that neither decrease in enthalpy nor increase in entropy alone can determine the direction of spontaneous change for this system. Clear? So for this purpose, we define a new thermodynamic function that gives energy, or gives energy function. It is represented with the help of G. Clear? So now here we can say that G is equal to H minus Ts. Here G is extensive property, H is enthalpy, T is temperature and S is entropy. G is gives energy, H is enthalpy, T is temperature and S is again entropy. The change in gives energy for this system, the delta G system can be written as, the delta G system is equal to delta H system minus T delta S system minus S system delta T. Now at constant temperature, the delta T will be 0. So therefore, S delta T will be 0. So finally, delta G system is equal to delta S system minus T delta S system will be there. So this is formula. The first formula is G is equal to H minus Ph. So H is enthalpy, T is temperature and S is again we can say that entropy will be there. Clear? So usually the subscript system is dropped and we simply write the equation. Now whatever subscript is written here, the system is dropped. Here delta G is equal to delta H minus T delta S is there. Therefore, gives energy change. Yeah. Change in gives energy is equal to change in enthalpy minus temperature and entropy change will be there. Minus temperature and entropy change will be there and is referred to as the gives energy equation. So one of the most important equation in chemistry. Clear? Matlab with the help of this formula, we can give relationship between change in gives energy, change in enthalpy, temperature and change in entropy. Correct? So now here we have considered both terms together for spontaneity. So one we can say that energy in terms of delta H and second one is entropy, that is delta S. Clear? So now on the basis of sign of delta H and delta S, we can determine spontaneity of the reaction. So dimensionally if we analyze, we find that delta G has unit of energy because both delta H
and t delta s, because both delta h and t delta s are energy term. Since t delta s is equal to ये kelvin है joule per kelvin, तो kelvin kelvin cut हो जाएगा. Only here unit of energy will come. That is we can say it joule. Now let us consider. अब यहाँ से नया portion चालू होता है. Now let us consider how delta g is related. How delta g is related to reaction spontaneity. For that we can say that delta s total is equal to delta s system plus delta s surrounding. If the system is in thermal equilibrium, if the system is again in thermal equilibrium with the surrounding, then the temperature of the surrounding is same as that of the system. Correct? Again I am repeating, if the system is in thermal equilibrium with the surrounding, then the temperature of the surrounding is same as that of the system. Here means system, surrounding and atmosphere is one of the important parameter. Now in topic number 6.6 spontaneity, a Gibbs energy wala hi topic hai. Yahan kya karna hai, see, therefore entropy change matlab delta s, entropy change of surrounding, so delta s surrounding is equal to delta s surrounding upon t and minus delta s system upon t. Clear? System होगा तो minus, surrounding होगा तो plus. So now you know delta s total is equal to system plus surrounding. तो आपको क्या करना है, यहाँ पे value put up करना है, फिर इसको rearrange करना है. Now rearranging the above equation, t को यहाँ लेके जाओ, तो t delta s total, t delta s system minus delta s system will be there. So now for spontaneous process, so delta s total greater than zero. For spontaneous process, delta s total is greater than zero. तो चलो यहाँ पे क्या आएगा? तो this will be again greater than zero. अब minus से multiply कर दो. इधर मैंने minus से multiply किया, तो delta s system minus t delta s system greater than zero will be there. इसको यदि आप देखने जाओ, ये इसलिए फॉर्मूला है, तो डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एस माइनस टी डेल्टा एस, मतलब यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, डेल्टा जी ग्रेटर देन जीरो, देयरफॉर डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एस माइनस टी डेल्टा एस लेस देन जीरो. क्लियर? तो नाउ हियर डेल्टा एस सिस्टम इज द एंथैल्पी चेंज ऑफ अ रिएक्शन एंड टी डेल्टा एस सिस्टम इज द एनर्जी विच इज नॉट अवेलेबल to do useful work. Clear? तो अब हम लोग क्या करेंगे? Now delta G is net energy available to do useful work and thus a measure of the free energy. For this reason, it is also known as free energy of the reaction. Clear? This is normally known as free energy of the reaction. So delta G gives a criteria for spontaneity at constant pressure and temperature, है ना? Therefore delta G is negative, तो process is spontaneous. Delta G positive, तो process is non-spontaneous. Clear? Now इसका मतलब delta S is positive, तो type of reaction is spontaneous. Delta G is negative, तो type of delta S is negative, तो type of reaction is non-spontaneous. ठीक है, अब चलो. नाउ इफ अ रिएक्शन हैज अ पॉजिटिव एंथैल्पी चेंज एंड पॉजिटिव एंट्रोपी चेंज, इट कैन बी स्पॉन्टेनियस व्हेन टी डेल्टा एस इज लार्ज इनफ टू आउटवे डेल्टा एच. तो दिस कैन बी हैपन इन टू वेज. नाउ द पॉजिटिव एंट्रोपी चेंज ऑफ द सिस्टम कैन बी स्मॉल, इन विच केस, यहाँ पे देखो, इन विच case T must be large. Clear? The positive entropy change of the system can be large in which case temperature may be small. The former is one of the reason why reactions are often carried out at high temperature. Clear? So this is complete information of part C in case of spontaneity. मतलब आपको इतना याद रखना है कि डेल्टा एस पॉजिटिव है तो टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी स्पॉन्टेनियस, डेल्टा एस नेगेटिव है तो टाइप ऑफ रिएक्शन इज नॉन स्पॉन्टेनियस. सिमिलरली डेल्टा जी यदि पॉजिटिव है
तो टाइप ऑफ रिएक्शन इज नॉन स्पॉन्टेनियस, और डेल्टा जी यदि नेगेटिव है तो टाइप ऑफ रिएक्शन इज स्पॉन्टेनियस. तो व्हाट इज वी कैन से दैट मीनिंग ऑफ स्पॉन्टेनियस एज वेल एज नॉन स्पॉन्टेनियस. इन केस ऑफ स्पॉन्टेनियस, इन केस ऑफ स्पॉन्टेनियस हियर व्हाट विल हैपन, तो हियर वी हैव टू नॉट सप्लाई टू मच अमाउंट ऑफ एनर्जी, एंड इन केस ऑफ नॉन स्पॉन्टेनियस वी हैव टू सप्लाई एनर्जी. देन एंड देन हियर व्हाट विल हैपन, हियर दिस रिएक्शन विल स्टार्ट. तो आपको यहाँ करना क्या है, यहाँ पे देखो सिंपल सी लॉजिक है. सी यू नो रिलेशनशिप बिटवीन गिब्स एनर्जी, एंथैल्पी एंड देन आफ्टर एंट्रोपी. देखो ये जी इज इक्वल टू एच माइनस टी एस, तो डेल्टा जी डेल्टा एच टी डेल्टा एस. अगर यहाँ पे डेल्टा जी इज डायरेक्टली एसोसिएटेड, तो डेल्टा जी इज रिलेटेड विद डेल्टा एच एज वेल एज डेल्टा एस. मतलब ऑन द बेसिस ऑफ वैल्यू ऑफ डेल्टा एच एंड डेल्टा एस, तो डेल्टा जी मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव. तो इफ साइन ऑफ डेल्टा जी विल बी पॉजिटिव, इफ साइन ऑफ डेल्टा जी विल बी पॉजिटिव, तो टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी नॉन स्पॉन्टेनियस. नेगेटिव तो टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी स्पॉन्टेनियस. सिमिलरली डेल्टा एस इज पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव. तो पॉजिटिव मतलब टाइप ऑफ रिएक्शन इज स्पॉन्टेनियस एंड नेगेटिव मतलब नॉन स्पॉन्टेनियस. क्लियर? तो स्पॉन्टेनियस मतलब रिएक्शन विच विल अकर इज ऑन. जैसे देखिए हॉट कप ऑफ टी है वो ऑटोमेटिक कूल होता है, हॉट कप ऑफ टी ऑटोमेटिक कूल होता है, लेकिन कूल कप ऑफ टी को हॉट करने के लिए वी हैव टू सप्लाई सम अमाउंट ऑफ एनर्जी. इसका मतलब इन केस ऑफ थर्मोडायनेमिक थ्री पैरामीटर्स आर देयर विद द हेल्प ऑफ विच यू कैन फाइंड आउट टाइप ऑफ रिएक्शन. उसमें सबसे पहले आता है डेल्टा जी, देन आफ्टर डेल्टा एस एंड देन आफ्टर डेल्टा एच. क्लियर? तो दिस इज कंप्लीट इंफॉर्मेशन टू आइडेंटिफाई स्पॉन्टेनिटी ऑफ द रिएक्शन. ठीक है? नाउ दिस इज टॉपिक नंबर 6.7. दिस वन इज टॉपिक नंबर 6.7 एंड गिब्स एनर्जी चेंज एंड इक्विलिब्रियम इज देयर. हियर वी विल डिस्कस गिब्स एनर्जी चेंज एंड इक्विलिब्रियम. यहाँ क्या करना है, सी वी हैव सीन हाउ अ नॉलेज ऑफ द साइन एंड मैग्नीट्यूड ऑफ फ्री एनर्जी चेंज ऑफ अ केमिकल रिएक्शन अलाउ, है ना. वी हैव सीन हाउ अ नॉलेज ऑफ द साइन एंड मैग्नीट्यूड ऑफ द फ्री एनर्जी चेंज ऑफ केमिकल रिएक्शन अलाउ प्रिडिक्शन ऑफ स्पॉन्टेनिटी ऑफ द रिएक्शन एंड प्रिडिक्शन ऑफ यूजफुल वर्क दैट कुड बी एक्सपेक्टेड फ्रॉम इट. मतलब डेल्टा जी से क्या क्या मिलता है, तो हियर स्पॉन्टेनिटी ऑफ द रिएक्शन, इट मीन्स रिएक्शन इज पॉसिबल और नॉट, इट कैन बी डिटरमाइंड. क्लियर? उसके बाद प्रेडिक्शन ऑफ यूजफुल वर्क दैट कुड बी एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम इट, वर्क का वर्क के बारे में और स्पॉन्टेनिटी के बारे में. नाउ सो फार वी हैव कंसीडर्ड फ्री एनर्जी चेंज इन इरिवर्सिबल रिएक्शन. Now let us now examine the free energy change in the reversible reaction. ये क्या था? Irreversible. अब हम लोग क्या करेंगे? Reversible. So now reversible under strict thermodynamic sense is a special way of carrying out a process such that system is at all times in perfect equilibrium with its surrounding. Clear? यहाँ पे क्या करना है, रिवर्सिबल अंडर स्ट्रिक्ट थर्मोडायनेमिक सेंस, इसका मतलब सिस्टम शुड बी क्लोज, टेम्परेचर एंड प्रेशर शुड बी अगेन वी कैन से इट मेंटेन हियर. तो रिवर्सिबल अंडर स्ट्रिक्ट थर्मोडायनेमिक सेंस इज अ स्पेशल वे ऑफ कैरिंग आउट अ प्रोसेस सच दैट सिस्टम इज एट ऑल टाइम इन परफेक्ट इक्विलिब्रियम विद इट्स सराउंडिंग. व्हेन अप्लाइड टू केमिकल रिएक्शन द टर्म रिवर्सिबल indicates that a given reaction can proceed in either direction simultaneously. See, direction matlab reactant to product or product to reactant. So that dynamic equilibrium is set up. The dynamic equilibrium matlab jahan pe process kabhi band nahi hota hai. So this means that reaction in both the direction should proceed with a decrease in Gibbs energy, which seem impossible.
It is possible only if at equilibrium the Gibbs energy of the system is minimum, and if it is not, the system would spontaneously change to configuration of lower free energy. Clear? यहाँ पे spontaneous कब आएगा? तो whenever we can say that delta G will be again we can say that negative. Whenever delta G will be negative, then type of reaction will be again we can say that spontaneous. And if delta G will be positive, then type of reaction will be non-spontaneous. Clear? यदि मैं फॉर्मूला की बात करूं तो चलो अब यहाँ पे हम लोग कोई रिएक्शन लेते हैं. सी सो द क्राइटेरिया फॉर इक्विलिब्रियम तो ए प्लस बी गिव अस सी प्लस डी इज डेल्टा आर जी इज इक्वल टू जीरो है ना. तो गिव्स एनर्जी फॉर अ रिएक्शन इन विच ऑल रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स आर इन स्टैंडर्ड स्टेट. स्टैंडर्ड मतलब ये आ गया इज रिलेटेड टू द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट ऑफ द रिएक्शन एज फॉलोस. यहाँ पे देखो फॉर्मूला क्या आता है डेल्टा जी डेल्टा आर जी स्टैंडर्ड एंड हियर मींस आर टी एल एन के विल बी देयर बट इन इक्विलिब्रियम कंडीशन डेल्टा जी विल बी जीरो. यहाँ पे जीरो कर दिया ठीक है तो डेल्टा जी विल बी जीरो तो देयरफॉर डेल्टा आर जी जीरो इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के. अब एल एन को लॉग में कन्वर्ट करने का क्लियर. तो डेल्टा आर जी जीरो इज इक्वल टू देखो ये फॉर्मूला है तो डेल्टा आर एच स्टैंडर्ड माइनस टी डेल्टा आर एच स्टैंडर्ड इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के. तो व्हाट इज डेल्टा एच हियर तो डेल्टा एच इज चेंज इन एंथैल्पी एट एच टी पी. व्हाट इज डेल्टा एस हियर हियर चेंज इन एंट्रोपी एट अगेन वी कैन से दैट एच टी पी. तो देखो यहाँ पे मैंने लिखा डेल्टा आर जी जीरो डेल्टा आर एच स्टैंडर्ड माइनस डेल्टा आर एस स्टैंडर्ड. तो डेल्टा आर है ना डेल्टा आर एच स्टैंडर्ड डेल्टा आर एस स्टैंडर्ड. तो व्हेनेवर वी आर पुटिंग हियर दिस वैल्यू ऑफ डेल्टा आर एच स्टैंडर्ड एंड डेल्टा आर एस स्टैंडर्ड देन ऑन द बेसिस ऑफ दिस वैल्यू ऑन द बेसिस ऑफ डेल्टा एच एंड डेल्टा एस वैल्यू तो साइन ऑफ डेल्टा जी मे बी आइदर पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो. If delta G will be positive, the type of reaction will be non-spontaneous. Suppose it is negative, the type of reaction will be spontaneous. And zero, the type of reaction will be equilibrium. तो वही पैरामीटर वहाँ पे दिया हुआ है. Clear? तो now for strongly, अब देखो यहाँ क्या है endothermic है. देखो delta H. अब जैसे delta H है, तो delta H, it may be either positive or negative. तो नेगेटिव है तो टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी एक्सोथर्मिक और पॉजिटिव है तो टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी एंडोथर्मिक. क्लियर. तो नाउ इसका मतलब ऑन द बेसिस ऑफ डेल्टा एच और ऐसे ही देखो यहाँ पे डेल्टा एस आता है तो डेल्टा एस इज पॉजिटिव और नेगेटिव. तो पॉजिटिव है तो टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी स्पॉन्टेनियस नेगेटिव है तो टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी नॉन स्पॉन्टेनियस. तो नाउ हियर वी विल डिस्कस फॉर एंडोथर्मिक रिएक्शन the value of delta R extender may be large and it is positive. Clear? In such a case, value of K will be much smaller than 1 and reaction is unlikely to form much product. Clear? In this situation, here we see product formation will be more. Similarly, in case of exothermic reaction, delta R extender is large and negative. And delta Rg is likely to be large and negative. 2. In such case, K will be much larger than 1. Here see, K ka value kya hoga? Much larger than 1. So now we may expect strongly exothermic reaction to have a large K and hence can go to near completion. If K value, equilibrium mein aayega, if K value will be more, it means maximum reactant is converted into product. If K value will be more, it means maximum reactant is converted into product. So, देखो K है ना K, तो K का value क्या है? Three condition will be there. So, here see more than one, here less than one, n is equal to one. So, whenever value of K is more than one, then maximum reactant is converted into product.
less than 1, then here this product formation will be less, and is equal to 1, the equilibrium will be there. Clear? Now delta R G standard also depends upon delta R S. If changes in entropy of reaction is also taken into account, the value of K or extent of chemical reaction will also be affected, depending upon whether delta R S standard is positive or negative. मतलब type of reaction and quality of reaction is directly associated with respect to, here we can say that sign of delta S. देखो मैंने आपको क्या बोला, तो this is formula. Here we can say that this one is formula. तो this is delta R. तो this one is delta R G standard. तो change in Gibbs energy at STP is directly associated with respect to change in enthalpy at STP for reaction and change in entropy, here we can say that STP. So whenever we are putting in value of delta H, delta S, then here sign of delta G may be come. But sign of delta G also depends upon temperature. Sign of delta G also depends upon temperature. अब यहाँ पे फॉर्मूला में देखो K भी दिया हुआ है, तो K मतलब इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट. तो ऑन द बेसिस ऑफ वैल्यू ऑफ दिस K, ऑन द बेसिस ऑफ वैल्यू ऑफ दिस K, वी कैन फाइंड आउट क्वालिटी ऑफ रिएक्शन. Whether it is, again we can say that completed, or we can say that not completed, or we can say that equilibrium. So now in this formula one tabular form is given, which I am discussing after this. Clear? So tabular form so we can find out quality of reaction. ठीक है, चलो. Now on the basis of this formula, देखो यहाँ पे delta G standard, डेल्टा एच स्टैंडर्ड एंड डेल्टा एस स्टैंडर्ड इज गिवन. अब ये फॉर्मूला में हम लोग को देखना है कि क्या क्या आता है. क्लियर हुआ? तो व्हेनेवर वी कैन से दैट साइन ऑफ डेल्टा आर एच स्टैंडर्ड इज नेगेटिव एंड चेंज इन एंट्रोपी इज पॉजिटिव, ये नेगेटिव आएगा. और डिस्क्रिप्शन में क्या आएगा, द रिएक्शन स्पॉन्टेनियस एट ऑल टेम्परेचर. इन दिस सिचुएशन रिएक्शन स्पॉन्टेनियस एट ऑल टेम्परेचर. अरे डेल्टा आर स्टैंडर्ड माइनस है, ये डेल्टा आर स्टैंडर्ड माइनस है, तो ये माइनस एट और लो टेम्परेचर, तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस एट लो टेम्परेचर. रिएक्शन स्पॉन्टेनियस एट लो टेम्परेचर. तो देखो डेल्टा आर स्टैंडर्ड माइनस है, डेल्टा आर स्टैंडर्ड माइनस है, तो प्लस है एट हाई टेम्परेचर, तो रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस एट हाई टेम्परेचर. क्लियर? Similarly, if delta R standard plus, delta R standard plus, so this is plus at low temperature, so reaction non-spontaneous at low temperature. Correct? Matlab, whenever we are putting this sign in this equation, here quality of reaction can be determined. Yahan pe delta R standard plus hai, delta R standard plus hai, yahan minus aayega at low temperature, and here reaction is non-spontaneous at a high temperature. Correct? Similarly, delta R standard is plus and delta R standard is minus, either pe plus aega at all temperature, and here reaction is non-spontaneous at all temperature. Matlab jo formula hai kiska, Gibbs energy ka. So whatever formula we are using related with respect to Gibbs energy, change in enthalpy, temperature and delta R standard, so these are different type of situation. Here we can find out quality of reaction. ठीक है? Now we will discuss here exercise question of chapter number 6. Round about 5 questions are MCQ based, objective. है ना? यहाँ पे देखो. Question number 6.1. So choose the correct answer. क्या है वो? A thermodynamic state function is quantity. तो सबसे पहले ना आपको स्टेट फंक्शन का डेफिनेशन आना चाहिए. स्टेट फंक्शन मतलब हियर वी कैन से दैट रिजल्ट इज इम्पॉर्टेंट, मेथड इज नॉट इम्पॉर्टेंट. हियर वी कैन से दैट रिजल्ट इज इम्पॉर्टेंट, मेथड इज नॉट इम्पॉर्टेंट. तो दैट टाइप ऑफ फंक्शंस आर नॉर्मली नोन एज स्टेट फंक्शन. क्लियर? चलो अब इसमें क्या दिया है, यूज टू डिटरमाइन हीट चेंज. हीट का मतलब होता है, इसका मतलब होता है डेल्टा क्यू, whose value is independent of path. देखो definition को set होता है, ये आपका answer होगा. Clear?
तीसरा यूज टू डिटरमाइन प्रेशर वॉल्यूम वर्क, मतलब सी प्रेशर टू वॉल्यूम मतलब W इज इक्वल टू P डेल्टा V हूज वैल्यू डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर ओनली, ये सब नहीं जाएगा, क्लियर। और स्टेट वेरिएबल होता कौन कौन सा है, तो टेम्परेचर है, प्रेशर है, वॉल्यूम है एंड अमाउंट है। तो आपको ये वाले क्वेश्चन में क्या आना चाहिए, डेफिनेशन, क्लियर। डेफिनेशन क्लियर है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो फिर से मैं बता रहा हूँ, व्हाट इज स्टेट फंक्शन, तो स्टेट फंक्शन मतलब विच डिपेंड्स अपॉन, हियर वी कैन से दैट रिजल्ट, नॉट वी कैन से दैट पाथ। जैसे आपको वाटर को हीट करना है तो हीटिंग इज इम्पॉर्टेंट, आप उसको सनलाइट से हीट करो, है ना, लकड़ी को बर्न करके हीट करो, कोल चारकोल, दैट इज नॉट इम्पॉर्टेंट। तो दिस इज कंप्लीट इंफॉर्मेशन ऑफ 6.1। नाउ सेकंड वन 6.2, फॉर द प्रोसेस टू अकर अंडर एडियाबेटिक कंडीशन। तो पहले तो ये एडियाबेटिक कंडीशन क्या होता है, थर्मस फ्लास्क वो एडियाबेटिक कंडीशन है, वेयर वी कैन से दैट हीट एक्सचेंज विल नॉट टेक प्लेस, हीट एक्सचेंज विल नॉट टेक प्लेस। तो चलो ये क्या है, चेंज इन टेम्परेचर है, ये क्या है, चेंज इन प्रेशर है, ये क्या है, Q इज इक्वल टू जीरो मतलब हीट एंड वर्क इज इक्वल टू जीरो। एडियाबेटिक में क्या होगा, ड्यू टू इंसुलेशन ऑफ वॉल थ्रू आउट कंटेनर हियर हीट एक्सचेंज विल बी, वी कैन से दैट जीरो। यदि आपका कंटेनर अच्छी क्वालिटी का है, हियर मींस हीट एक्सचेंज विल बी जीरो, तो वो होता है एडियाबेटिक कंडीशन। मैंने आपको सिस्टम में बताया था, सिस्टम में ओपन सिस्टम, क्लोज सिस्टम, आइसोलेटेड सिस्टम, तो आप आइसोलेटेड को कुछ हद तक एडियाबेटिक बोल सकते हो, ठीक है, जो सेलो का बॉटल वगैरह आता है, दैट इज वी कैन सी दैट एडियाबेटिक कंडीशन। अब क्वेश्चन नंबर 3, 6.3, एंथैल्पीज मतलब एच, एंथैल्पीज ऑफ ऑल एलिमेंट इन देयर स्टैंडर्ड स्टेट। देखो कंडीशन दो टाइप का होता है, तो कंडीशन एक होता है एसटीपी और दूसरा होता है एनटीपी, स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर एंड नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर। यहाँ पे क्या दिया है, यूनिटी है, जीरो है, लेस देन जीरो एंड डिफरेंट फॉर ईच एलिमेंट, एंथैल्पी ऑफ ऑल एलिमेंट इन देयर स्टैंडर्ड स्टेट क्या हो जाएगा, हियर वी कैन से दैट जीरो। यदि एसटीपी है, स्टैंडर्ड स्टेट है, एंथैल्पी ऑफ ईच एलिमेंट will be, again we can say that here means zero, है ना, unity मतलब वन आ जाएगा। अब आता है question number 6.4 है, 6.4, तो 6.4 में क्या आता है, delta U zero for conversion of methane is minus x kilojoule per mole is there, clear हुआ, x kilojoule per mole is there, तो value of delta H zero निकालना है। तो चलो यहाँ पे मैं आपको बोल रहा हूँ, किसी डेल्टा U0 इज माइनस x, यहाँ पे फॉर्मूला है डेल्टा H0, हियर डेल्टा H0 इज इक्वल टू डेल्टा U0 डेल्टा nRT विल बी देयर। ये क्या है, चेंज इन एंथैल्पी, दिस इज चेंज स्टैंडर्ड, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, डेल्टा n का मतलब होता है चेंज इन नंबर ऑफ मोल्स, तब डेल्टा n की वैल्यू क्या होती है, here np minus nr is there, clear, np मतलब number of moles of product as well as number of moles of reactant। तो आपको क्या करना है, see जैसे ये methane, चलो methane है, ये gas है, अब combustion, तो combustion का मतलब oxygen होता है, ये oxygen, तो यहाँ पे क्या आता है CO2 and then after water will come, methane लिया मैंने, oxygen लिया, CO2, तो CO2 गैस है और ये वाटर क्या है, लिक्विड है। अब आप इसको बैलेंस करो तो ऑक्सीजन के आगे क्या आ जाएगा, 2, है ना, कार्बन इधर 1 है, इधर भी 1 है, इधर पे 4 ऑक्सीजन, ये 2 हाइड्रोजन कितना है, 4, हियर मींस 2 हाइड्रोजन विल बी देयर। देखो हाइड्रोजन बैलेंस हो गया, क्लियर, हाइड्रोजन इज बैलेंस एंड देन आफ्टर वी कैन से दैट हियर कार्बन इज बैलेंस। अब मुझे सी, दिस इज वन टाइप ऑफ हेट्रोजीनियस इक्विलिब्रिया, तो दिस इज वन टाइप ऑफ हेट्रोजीनियस इक्विलिब्रिया,
तो डेल्टा एन इज इक्वल टू एन पी माइनस एन आर हेट्रोजीनियस है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, ये वाला मोल नहीं लेंगे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन और ये टू प्लस वन, ये थ्री हो गया, तो माइनस टू विल कम, ये हेट्रोजीनियस इक्विलिब्रिया आपको इसमें आएगा, क्या बोलते हैं ये आपका इक्विलिब्रियम, क्लियर। तो चलो डेल्टा एन की वैल्यू क्या हो गई, हियर वी कैन से दैट, अब मैं यहाँ पे वैल्यू रखूँ तो देखो डेल्टा यू इज इक्वल टू माइनस एस, और ये यहाँ पे आपका माइनस टू एंड देन आफ्टर आर टी विल बी देयर, मतलब दोनों साइन क्या हो गया, माइनस हो गया। तो डेल्टा एन की वैल्यू क्या है, तो डेल्टा एन की वैल्यू अगेन वी कैन से माइनस, मतलब आप ऐसा बोल सकते हो कि डेल्टा एच जीरो है, और आपका देखो यहाँ पे ये तो नहीं होगा, ग्रेटर देन डेल्टा यू जीरो, लेस देन डेल्टा यू जीरो एंड देन आफ्टर जीरो विल बी देयर। तो ऑन द बेसिस ऑफ दिस फॉर्मूला वी कैन से दैट डेल्टा एच जीरो इज अगेन वी कैन से दैट लेस देन डेल्टा एच जीरो इज अगेन वी कैन से दैट लेस देन डेल्टा यू जीरो, समझ में आया कि नहीं, डेल्टा एच इज अगेन वी कैन से दैट लेस देन डेल्टा यू जीरो, क्लियर। नाउ दिस इज क्वेश्चन नंबर 6.5, क्वेश्चन नंबर 6.5 यहाँ क्या दिया हुआ है, सी एंथैल्पी ऑफ कन्वर्शन, एंथैल्पी ऑफ कन्वर्शन ऑफ मीथेन देन ग्रेफाइट मतलब कार्बन एंड देन आफ्टर डाई हाइड्रोजन इट मीन्स एच टू आर गिवन दिस वन, क्लियर। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सी एच फोर आपको निकालना है, ठीक है। चलो ये रहा पहला, मीथेन कन्वर्शन मतलब बर्निंग होता है, कन्वर्शन का मतलब क्या आता है, बर्निंग। चलो सी एच फोर प्लस टू ओ टू गिव अस सी ओ टू प्लस वाटर इज देयर, इसकी वैल्यू कितनी है, -890.3 आ जाएगा। फिर ये ग्रेफाइट है सी प्लस ओ टू सी ओ टू, तो डेल्टा एच की वैल्यू कितनी, -393.5 आ जाएगा। और ऐसी हाइड्रोजन तो यहाँ पे क्या आएगा, एच टू ओ, तो डेल्टा एच, तो दीज वैल्यूज आर गिवेन, ये जो है ना, तो दीज वैल्यूज आर गिवेन। अब आपको बनाना क्या है, एम, तो C प्लस टू एच टू सी एच फोर, तो चलो C कहाँ पे है, तो C देखो ये ना, क्लियर। एच टू कहाँ पे है, एच टू, तो देखो ये आपका एच टू ये रहा, क्लियर। सी एच फोर कहाँ पे है, तो सी एच फोर इज अगेन वी कैन से दैट सी एच फोर इज अगेन वी कैन से दैट रिलेटेड विथ रिस्पेक्ट टू दिस वन, समझ में आया कि नहीं। इसका मतलब मैं क्या कर सकता हूँ, सी एक सिंपल सा लॉजिक है, यहाँ पे सी तो जो रिएक्टेंट साइड पे, मतलब इसी को देखो, तो यहाँ क्या करना है आपको, यह मिस वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, देखो तो मेरा सी इधर सी प्लस ओ टू सी ओ टू, ये तो डेल्टा एच का वैल्यू -393.5, फिर एच टू है, ये एच टू है प्लस हाफ ओ टू हियर एच टू ओ, और ये डेल्टा एच का वैल्यू हियर -285.8 इज देयर। अब सी एच फोर उसको चेंज कर दो, इसको मैं क्या कर दूंगा, सी एच फोर प्लस टू ओ टू, और यहां पे क्या ले लेने का, सी ओ टू प्लस टू एच टू ओ, पहला वाला रिएक्शन उसको मैंने चेंज किया तो डेल्टा एच भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, इट मीन्स 890.3 विल बी देयर। क्यों, क्योंकि मुझे सी एच फोर को राइट हैंड साइड पे लेके जाना है, ठीक है। देखो इस रिएक्शन में क्या करना है, हियर रिएक्टेंट इज कन्वर्टेड इनटू प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट इज कन्वर्टेड इनटू रिएक्टेंट। चलो अब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, सी मुझे रिक्वायर्ड रिएक्शन में टू चाहिए, इसलिए इसको टू से मल्टीप्लाई करो, ये टू से टू से टू से, तो फाइनली ये भी टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्लियर। चलो मल्टीप्लाई करने के बाद अब देखो CO2 से CO2 जाता है, ये देखो क्लियर, ये CO2 से ये CO2 गया, ये 2H2O से ये 2H2O गया, क्लियर। अब यहाँ बचता क्या है, सी यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये देखो ये 2 और ये 2 यहाँ पे 1 हो जाएगा, 2 बाई 2 है ना, क्लियर, मीन्स 1 O2 विल बी देयर, क्लियर। अब देखो ये 1 O2 और ये 1 O2,
ये मिस व्हाट मिले पर डू, तो ये आपका इससे कट हो जाएगा, मतलब दिस दिस ये कट हो जाएगा। रिएक्शन क्या आएगा, हियर सी एंड देन आफ्टर टू एंड देन आफ्टर हियर एच टू एंड सी एच फोर विल बी देयर, है ना। और अब सर यहाँ पे डेल्टा एच तो क्या लेना है, माइनस 393.5 और इधर पे माइनस 2 285.8 और ये प्लस 890.3, जो भी आएगा वो आपका आंसर होगा। किसी को सिंप्लीफाई फॉर्म में करके मैंने ऐसे लिख दिया था, है ना, दो मेथड मैंने बता दिया, इसके अंदर टू डिफरेंट टाइप ऑफ मेथड्स आर देयर। आपको एक चीज याद रखना है कि व्हेनेवर रिएक्टेंट इज कन्वर्टेड इनटू प्रोडक्ट एंड और प्रोडक्ट इज कन्वर्टेड इनटू रिएक्टेंट, हियर वी कैन से दैट साइन ऑफ डेल्टा एच विल चेंजेस, पॉजिटिव है तो नेगेटिव कर देने का, नेगेटिव है तो पॉजिटिव कर देने का। क्लियर हुआ कि नहीं, ये आपको रिएक्शन आना चाहिए। जैसे देखो अपना जो रिक्वायरमेंट क्या है, फॉर्मेशन ऑफ मीथेन, तो फॉर्मेशन ऑफ मीथेन का रिएक्शन सी प्लस 2H2O CH4, मतलब ऑल कंडीशन विल बी चेंज विथ रिस्पेक्ट टू रिक्वायर्ड रिएक्शन, ऑल कंडीशन विल बी चेंज विथ रिस्पेक्ट टू रिक्वायर्ड रिएक्शन, ठीक है। इस तरह से आपका डेल्टा एच आ जाएगा। चलो अब है ना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 6.6, तो क्या दिया हुआ है, रिएक्शन ए प्लस बी सी प्लस डी और यहाँ पे ये क्यू है, क्यू क्यू इज फाउंड टू हैव पॉजिटिव एंट्रोपी चेंज, तो यहाँ पे क्या आ रहा है, डेल्टा एस इज पॉजिटिव, डेल्टा एस इज अगेन वी कैन से दैट पॉजिटिव, द रिएक्शन विल बी, पूछ रहा है यदि डेल्टा एस पॉजिटिव है तो रिएक्शन विल बी हियर पॉसिबल एट हाई टेम्परेचर, पॉसिबल ओनली एट लो टेम्परेचर, नॉट पॉसिबल एट एनी टेम्परेचर एंड पॉसिबल एट एनी टेम्परेचर, ये आपको कंडीशंस दी हुई है। क्लियर हुआ कि नहीं, अगर यहाँ पे डेल्टा एस पॉजिटिव है, हियर वी कैन से दैट, तो डेल्टा एस इज अगेन वी कैन से दैट पॉजिटिव। अब यहाँ पे मैं आपको बोलूँ तो डेल्टा एस पॉजिटिव है तो पॉजिटिव मतलब टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी स्पॉन्टेनियस, डेल्टा एस यदि पॉजिटिव है तो टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी अगेन वी कैन से दैट स्पॉन्टेनियस। यदि स्पॉन्टेनियस है, देखो यदि आपका ये रिएक्शन spontaneous है, it is possible at any temperature, therefore option 4 is suitable, therefore we can say that option 4 is again means suitable, ठीक है कि नहीं। तो आपको combustion वाला मैंने बता दिया और ये वाला, ठीक है। This is chapter number 6, question number 6.7, तो यहाँ क्या करना है, in a process 701 joule heat is absorbed by a system and 394 joule of work is done by the system. So what is change in internal energy for the process? Clear? So change in internal energy ka formula kya hai? Delta U is equal to Q plus W. See, heat absorbed by the system is 701. Dekho, by the system hai, इसलिए यहाँ पे प्लस आएगा। क्लियर हुआ कि नहीं। नाउ वर्क डन बाय द सिस्टम, तो यहाँ पे आपका नॉर्मली क्या आएगा, माइनस, तो उसमें हीट एब्जॉर्ब बाय द सिस्टम एंड वर्क डन बाय द सिस्टम, इधर पे आपका क्या आएगा, माइनस आएगा। तो नाउ चेंज इन इंटरनल एनर्जी इज इक्वल टू डेल्टा यू इज इक्वल टू क्यू प्लस डब्ल्यू, तो क्यू की वैल्यू कितनी होगी 701, डब्ल्यू की वैल्यू कितनी होगी, हियर सी what is we can say that work done, so work done is equal to 390, just a minute, इसमें क्या दिया हुआ है, here means work done by the system is 394, है ना, इधर ऊपर भी क्या आएगा, here we can say that 394 is, data check करना पड़ेगा, यह आपका 394 is there, clear, दोनों value रखो, यहाँ पे जो difference आता है, delta U is equal to 307 joule is there, तो दिस इज फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक। आपको एक चीज मैं बता दूं फिर से, सी तो डेल्टा यू इज इक्वल टू क्यू प्लस डब्ल्यू, तो साइन ऑफ क्यू पॉजिटिव नेगेटिव, डब्ल्यू पॉजिटिव नेगेटिव, तो व्हेनेवर हीट इज एब्सॉर्ब, है ना,
whenever heat is absorbed on the system, मतलब positive by the system, negative work is done on the system, then positive and by the system, here we can say that negative will come. Clear हुआ कि नहीं? तो this is complete information of question number 6.7. अगर आपका question वैसे इसको हम लोग बोलते हैं first law of thermodynamics. This one is nothing but it is normally known as first law of thermodynamics is there. Clear? चलो अब आता है 6.8. तो the reaction of cyanamide NH2CN with oxygen was affected in a bomb calorimeter and delta U was found to be this one. Delta U कितना है? -742.7 kilojoule per mole of cyanamide at 298 Kelvin. Calculate enthalpy change for this reaction. आपको delta H निकालना है. तो delta U की value क्या है? -742.7. Delta N क्या होगा? Delta N. तो देखो ये solid है, gas है और ये liquid है. यहाँ पे देखो सॉलिड लिक्विड एंड देन आफ्टर गैस. तो हेटेरोजेनियस इक्विलिब्रियम में आपको क्या करने का, हियर वी आर इग्नोरिंग लिक्विड एज वेल एज सॉलिड, मतलब ये लिक्विड और ये सॉलिड को नहीं लेंगे. तो डेल्टा एन इज इक्वल टू नंबर ऑफ मोल्स ऑफ प्रोडक्ट. देखो नंबर ऑफ मोल्स ऑफ प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, तो प्रोडक्ट कितना है, ये 1 और ये 1, तो 1+1 2 हो जाएगा और ये क्या है -3/2 हो जाएगा. सॉल्व करोगे तो डेल्टा एन की वैल्यू +0.5 आ जाएगा. आर की वैल्यू है 8.314 × 10⁻³ किलो जूल पर केल्विन पर मोल आ जाएगा. टेम्परेचर इज इक्वल टू 298.15 केल्विन आ जाएगा. अब ये फॉर्मूला है, देखो डेल्टा एच इज इक्वल टू डेल्टा यू प्लस डेल्टा एन आर टी इज देयर. डेल्टा एच इज इक्वल टू डेल्टा यू प्लस डेल्टा एन आर टी इज देयर. तो डेल्टा यू की वैल्यू कितनी है, -742.7 किलो जूल. डेल्टा एन इज 0.5. आर की वैल्यू 8.314 × 10⁻³ और टेम्परेचर, तो टेम्परेचर इज 298 केल्विन आ जाएगा. क्लियर? अब सबको प्लस करके मल्टीप्लाई करो. क्लियर? आंसर विल बी डेल्टा एच -741.5. देखो डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव है, देयरफॉर हियर टाइप ऑफ रिएक्शन विल बी एक्सोथर्मिक, है ना? डेल्टा एच की वैल्यू क्या है, नेगेटिव है. आई वचन में देखो डेल्टा एन, तो डेल्टा एन का जो कैलकुलेशन होता है डेल्टा एन, तो डेल्टा एन इज अगेन मिस एप्लीकेबल फॉर वी कैन से दैट होमोजीनियस एज वेल एज हेटेरोजीनियस. तो डेल्टा एन इज अगेन वी कैन सी दैट कैलकुलेटेड फॉर होमोजीनियस एज वेल एज वी कैन सी दैट हेटेरोजीनियस सिस्टम. क्लियर? समझ में आया? यार आपको फॉर्मूला याद रखना है, डेल्टा एच मतलब चेंज इन एंथैल्पी, डेल्टा यू चेंज इन इंटरनल एनर्जी, डेल्टा एन, तो डेल्टा एन के कैलकुलेशन में थोड़ा ध्यान देना है. और जैसा ही आर है ना, तो देखो आर यहाँ पे किलो जूल, तो किलो जूल इज रिक्वायर. तो सॉल्व करोगे तो डेल्टा एच का वैल्यू -741.5 किलो जूल विल कम हियर. क्लियर? तो नाउ ऑन द बेसिस ऑफ साइन ऑफ डेल्टा एच, हियर वी कैन से द टाइप ऑफ रिएक्शन, इट मींस एंडो और एक्सोथर्मिक रिएक्शन विल बी देयर. तो पहला 6.7 जो है वो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक है. दूसरा आपका नॉर्मली चेंज इन एंथैल्पी, चेंज इन इंटरनल एनर्जी एंड चेंज इन नंबर ऑफ मोल आएगा. ठीक है? नाउ एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 6.9. देखो क्या दिया है, कैलकुलेट नंबर ऑफ किलो जूल नेसेसरी टू रेज द टेम्परेचर 60 ग्राम ऑफ एल्यूमिनियम फ्रॉम 35 to 55 डिग्री सेल्सियस. मोलर हीट कैपेसिटी ऑफ एल्यूमिनियम इज 24 जूल इज देयर. क्लियर? तो आपको क्या करना है, सिर्फ यहाँ पे मोल ऑफ एल्यूमिनियम मतलब वेट अपॉन में मॉलिक्यूलर वेट इज गिवन. तो 60 दिया हुआ है, हियर मींस मोल इज 2.22 मोल इज देयर. नाउ मोलर हीट कैपेसिटी CM इज इक्वल टू 24.0, है ना? मोलर हीट कैपेसिटी ये भी दिया हुआ है, तो
तो दिस इज वी कैन से दैट गिवन, ठीक है, डेल्टा टी 20 डिग्री सेल्सियस, केल्विन में करो तो भी वही आएगा. नाउ फॉर्मूला इज इक्वल टू क्यू इज इक्वल टू एम सी डेल्टा टी विल बी देयर. तो दिस इज वी कैन से दैट मोलर हीट कैपेसिटी व्हिच इज 24 एन, व्हाट इज एन, तो 2.22 एंड व्हाट इज डेल्टा टी 20, तो सबको मल्टीप्लाई करो तो Q की वैल्यू कितनी आती है 1065.6 जूल, इसी को किलो जूल में कन्वर्ट कर दो, हियर आंसर विल बी 1.067 विल बी देयर. क्लियर? मतलब सी हियर मींस Q इज इक्वल टू MC डेल्टा T, तो दिस इज मोलर हीट कैपेसिटी, दिस वन इज मोल, दिस वन इज डेल्टा T एंड दिस वन इज Q. तो व्हाट इज Q, तो Q इज नथिंग बट इट इज नॉमी नोन एज हीट, दिस वन इज हीट, मोलर हीट कैपेसिटी, दिस इज मोल, डेल्टा टी इज अगेन मींस चेंज इन टेंपरेचर. क्लियर हुआ कि नहीं? नाउ 6.10 कैलकुलेट एंथाल्पी चेंज ऑन फ्रीजिंग ऑफ 1 मोल ऑफ वाटर. कैलकुलेट एंथाल्पी चेंज ऑन फ्रीजिंग ऑफ 1 मोल ऑफ वाटर एट -10 डिग्री सेल्सियस टू -10 डिग्री सेल्सियस. देखो 10.02 आइस एट -10, तो डेल्टा एस फ्यूजन दिया हुआ है, हीट कैपेसिटी ऑफ लिक्विड है, हीट कैपेसिटी ऑफ सॉलिड है. तो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप क्या है? ये है ये. तो देखो वाटर 10 डिग्री सेल्सियस कूलिंग है स्टेप 1, वाटर 0 डिग्री सेल्सियस फ्रीजिंग है स्टेप 2, आइस है 0 डिग्री सेल्सियस कूलिंग है स्टेप 3 एंड आइस मतलब -10 इज देयर. क्लियर? नाउ हीट रिलीज इन स्टेप 1 इसकी बात चल रही है, तो Q इज इक्वल टू -NCP डेल्टा T इज देयर. क्लियर? तो व्हाट इज N, तो वैल्यू ऑफ N इज 1, CP हीट कैपेसिटी ये रहा, ठीक है, हीट कैपेसिटी 75.3 और डेल्टा T हम लोग ने 10 ले लिया है. क्लियर? ये रहा 10, तो -753 जूल मींस हीट विल बी देयर. नाउ इन स्टेप 2 हीट रिलीज इन स्टेप 2, तो Q इज इक्वल टू -N डेल्टा H फ्रीजिंग इज देयर. ये स्टेप 2 है फ्रीजिंग, n की वैल्यू तो 1 है, डेल्टा इज फ्रीजिंग कितना है, तो हियर वी कैन से दैट फ्रीजिंग वैल्यू इज 6.03, ये है ना. इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आप फ्रीजिंग बोलो या फ्यूजन बोलो, थिंग्स आर सेम. तो यहां पे भी क्या आएगा, इसको सॉल्व किया तो -6030 जूल विल बी देयर. सिमिलरली हीट रिलीज इन स्टेप 3, तो Q इज इक्वल टू -NCP डेल्टा T विल बी देयर. चलो ये रहा स्टेप 3, यहाँ पे n की वैल्यू 1, cp की वैल्यू 36.8 आएगा और डेल्टा t 10 आ गया. अब क्या करना है, टोटल हीट रिलीज, टोटल हीट रिलीज फ्रॉम स्टेप 1, देन आफ्टर 2 एंड देन आफ्टर वी कंसीडर 3. तो टोटल हीट रिलीज इज इक्वल टू स्टेप 1 प्लस स्टेप 2 एंड देन आफ्टर स्टेप 3 इज देयर. तो सबको प्लस करेंगे, हियर मींस q की वैल्यू कितनी आती है, -7151 जूल हीट इज अगेन वी कैन से दैट कम्स आउट. क्लियर? -7151 जूल. अरे भाई क्वेश्चन नंबर 6.9 और ये आपका 6.10 है, तो दोनों जो है ना इसकी थियरी आपके बोर्ड के कोर्स में नहीं है. क्लियर हुआ कि नहीं? दोनों की थियरी बोर्ड के कोर्स में आपके वहां पे नहीं दिया हुआ है, ठीक है, बट फॉर्मूला करके अब देखो दोनों सेम ही मेथड पे है, Q इज इक्वल टू MC डेल्टा T वाला बराबर. तो Q is equal to MC delta T and then after another way, तो Q is equal to again means NCP delta T. तो CP मतलब heat capacity at constant pressure. यहाँ पे step 1, 2 and then after 3. पहला step सबसे main है. जो पहला step होता है, this is one of the most important steps. Clear?